जिसके पास आता है उसको पढ़ता है तो कोई बात नहीं समझ आती तो उसको समझता है दूसरे से ये भी लिखा और ये भी कहता है देखो हाजी को कुछ तो नहीं लिखा है और बैरे से दूर तो कुछ नहीं लिखा है क्या ऐसा ही तुम्हारा हार रब है मकतूब रब आदमी अल्लाह के हर किताब में होना चाहिए इन्हें गौर करो कि अल्लाह ताला ने इन्हें क्या कहा है किस चीज का मुतालबा है इस पर और करना चाहिए।
بخاری لکھنے والے ہیں, آدھا مکتوب رب العالمین, رب العالمین کا یہ مکتوب ہے. جب اپنے عزیز کے مکتوب کی اتنی قدر کرتے ہو, خود پڑھتے ہو, نہیں پڑھا جاتا تو اسے بھی پڑھواتے ہو, بلکہ یہ بھی کرتے ہو کہ آج کے بجے کو کوئی چیز نہیں ہے, بڑے سدور تو نہیں ہے, آخر رب العالمین کے مقصود کے طرح سے کیوں نہیں ہم لوگ جواب بتا دیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس مخلوق کے قدر کا نمت ہو گیا. کلام پاک ہیں ہمارے درمیان, کلام پاک ہیں, بہت بڑی نعمت ہے. خوش شاہ اللہ صاحب نے کہا کہ آدم نعمت یہ ہے کہ قرآن ہمارے درمیان ہے بہترین, اور ہمارے لیے بہت بڑی یہ سعادت ہے کہ کس کے نام پاک قرآن چلا رہا ہے, کوئی اس کے اندر اجتماع نہیں ہے, کوئی اس کے اندر غلطی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے کلام پاک کو ہمارے دیا ہے, عظیم شہر ہے, اس سے بڑھ کے کوئی چیز نہیں ہو سکتی. رب العالمین کا کلام ہے. بادشاہ رسول اللہ صاحب عموماً کلام اللہ نہیں ہی بیٹھتے تھے, عموماً بیان و بیان وغیرہ, کہ اس سے بڑھ کے کوئی وائز نہیں ہے, اس سے بڑھ کے کوئی وائز نہیں. اب جو بھی آگے جاتا تھا اگر آپ کسی کو سامنے رکھیں تو آ کہہ لیں, چاہے اندر پانا اپنے بھائی میرے بھائی ہوں, چاہے بھائی یہ سب ہوں, یہ ہماری ہم سب کے ساتھ پڑھا, اس سے بڑھ کے کوئی وائز نہیں. یہ بھی فرماتے رہتے ہیں قرآن سے بڑھ کے کوئی وائز نہیں. یہ اللہ تعالیٰ نے ہم سب کے لیے وار بلکہ موائز کو جمع فرمایا, آپ کو پیش کر دیا. اب واقعی ایسا ہے کہ کلام اللہ کی طرف توجہ کریں, تلاوت کریں, تو بہت سی آیتیں ایسی آتی ہیں جن کی عبرت ہے, نصیحت ہے, قرآن تاجی کو پڑھنا چاہیے, ان پر عمل کرنا چاہیے. اسی میں سے یہ آیت جنہیں میں تلاوت کر رہا تھا کہ آئے سامنے آئے چھوٹی سی آیت ہے, وسعت روحا مغفرتا من ربكم وجنۃ ارضها السماوات والارض اعدت للمتقين, اور دوڑو بخشی پر اپنے رب کی, سارے ہو جلدی کرو, سارے ہو کے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اور اپنے بندوں کو خطاب فرما رہے ہیں. مخاطب کون ہے؟ اللہ کے بندے ہیں, شروع سے آخری تک کے سبھی بندے, یہ جیسے اس کا مخاطب ہے. جیسے ہم پابند ہیں اس پر عمل کرنے سے, جی بھی پابند ہیں, سب کے لیے یہ حکم دے رہے ہیں, بس سارے ہوں اور دوڑو بخشی پاپڑے رکھی, اور جنت میں جن کا پھیلاؤ ہے آسمان اور زمین, اللہ تعالیٰ نے دوڑا ہے. ہمارے اللہ فرما دیتے ہیں اس تعلیم میں اللہ تعالیٰ نے پورے قوم کو دوڑا دیا ہے. جیسے صحیح کی جاتی ہے صحیح دوڑا جاتا ہے, انہوں نے دوڑ کر کے ہر ایک بھائی دوڑ کے سارے لوگوں کو دوڑا دیا ہے, اور اس آیت کو اٹھار ناری کر کے ساری امت کو دوڑا دیا ہے. ساری یہ بہت ان کا خاص پوائنٹ ہے, جس طرح ان حضرات نے دوڑا ایک ایک کام صحیح کیا ہے. اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے پوری قوم کو اسی لفظ سال لوگوں سے دوڑایا ہے کہ اگر معاف کر چاہتے ہو تو دوڑو, ان سارے کو سچا دوڑنا چاہیے. ہر آدمی دوڑ رہا ہے, آپ چلے جائیے سڑک کے کنارے دوڑ ہی رہے آدمی, کوئی سائیکل دوڑ رہا ہے, کوئی موٹر دوڑ رہا ہے, دوڑ رہا ہے, چل رہا ہے, تیزی چل رہا ہے. دوڑنا ہے اور دوڑنے سے مقصد ملتا ہے کہ اللہ کے ہی اگر دوڑنا ہے, لیکن نہ موبائل دوڑنا ہے, موبائل دوڑنا ہے اللہ کے لیے, اللہ کی رضا کے لیے, اللہ کی خوشنودی کے لیے اگر دوڑنا ہو, یہ کتنا مبارک دوڑنا ہے, مبارک چاہیے. ہمارے یہاں تو ساری اللہ صاحب رحمۃ اللہ کے پاس لائن حکمران لوگ وہی جانتے تھے, پارسی نمبر لوگ وہی حضرت والا محمد قاضی صاحب حجت الاسلام بھی جاتے تھے, وہاں چھاڑی بھی جاتے تھے. جتنے مشائخ علماء تھے, عجیب بات ہے, جتنے چوٹی علماء تھے سب نے رجوع کیا, عجیب بات ہے. اصطلاحی عالم دیکھے
लेकिन क्योंकि इल्म था उनको, वो कौन ही इल्म मिला नहीं, इसके सब होता है। हजरत बाबा मोहम्मद काजी का रमजना फरमाते हैं कि सब लोग उनके यहाँ जाते हैं अमल की वजह से, मैं जाता हूँ कि इल्म की वजह से। खुम के अलिया जरूर राह हुआ, खुम के अलिया जरूर राह हुआ, पेशी ऊंचे हूँ यहाँ बात में आए। जिस मटके का रास्ता समुद्र से दरिया से हो जाए, उस मटके में पानी कम होगा कभी? हर भाई साहब घूम के हर दरिया जरूर आए हुआ, पेशी ऊंचे हूँ यहाँ बात में आए। इल्म ये भी है, जब अल्लाह की तरफ से किसी का दरवाजा खुलता है तो उसमें कमी नहीं आती, बढ़ते ही जाता है। इस वजह से वक्त खुलता है जो अगर खुलता है सुलभ अक्रम है, अल्लाह से करो अल्लाह तारा तुमको इल्म सिखाएगा। इन मिसाल ने दिया, उलमा ने लिखा है कि तकवे पर इल्म का इंसान, इल्म कम मिलेगा या तकवा इख्तियार करोगा, इसे जोर लगाया उलमा ने। अल्लाह से डरो तो अल्लाह तारा तुमको इल्म सिखाएगा। मालूम हुआ तकवा का और इल्म का जोड़ है। इस जना पर हमारे बुजुर्गों ने इल्म हासिल किया है, और इल्म कैसे अमल किया उस पर भाई लाल फरमाते हैं, जब हनुमान गंगोई से चालू हुआ तो हमें फायदा और फरमाया कि मुझे इसी का मन, पहले हम अपने प्रिय भाई मौलाना शेख मोहम्मद साहब से पूछ पूछ करके अमल करते थे। प्रिय भाई से अगर रानी साहब किसे बदला देता, पता होता किसी को है नहीं, मैं जाता देवबंद जाके तो कहीं कौन थे, मैं कहा अमीर रवायत पढ़ो तुम्हें मालूम हो जाएगा, पढ़ते ही नहीं लोगों भाई मेरी किताबों से अपने काबिल की बातें मालूम ही नहीं। हमारे लड़के देवबंद रहते कहते मौलाना जी सब बयान करते हैं देवबंद को व्यवहार बता लेंगे, हम तो यहाँ किसी के नाम सुनते ही नहीं। मैं कहा भाई बड़ी बड़ी किताबें तुम्हारी वगैरह पढ़ते हैं, अमीर रवायत तो नहीं पढ़ते, इधर सब अमीर रवायात वगैरह में हैं, अपने बुजुर्गों से सुना है। हमारे उलमा चले, हमारे सड़क पहले थे, सीधे से सड़क को पेश नजर रखो, मैार इनकार बसे क्या इस काम के लिए मैार तीन चीजों पर है, किताबुल्लाह वसून रहते रसूलुल्लाह उसी रहते सड़क तीन है कि नहीं। शेख कवामुद्दीन भी बोए माठानी मिलते हैं, शेख कवामुद्दीन भी बोए मैार इनकार बसे क्या किताबुल्ला वसून रहते रसूलुल्लाह उसी रहते सड़क, जब तक नहीं जो आगे पढ़ने की किताबुल्लाह को समझने के लिए इसकी रहते सड़क की जरूरत है, और हम इस बात को सुनने के लिए समझने के लिए इसकी रहते सड़क की जरूरत है। इसी रहते सड़क तीनों चीज बहुत बड़े आदमी हो जी रहे हैं, मैं हर एक कार बस से क्या है किताबुल्ला वसून रहते रसूलुल्लाह वसी रहते सड़क सड़क, इसको पेशे लगोगे वो भी सही तरीके से तुम किताबुल्लाह से नजर अल्लाह को समझ सकोगे। जितने लोगों ने गुमराही अख्तियार किया रास्ते से आके सड़क पे छोड़ा उन्होंने, और फिर बाद में आए उस पर बाद में सबको आना पड़ा सड़क पर आने पर, इस तरह पर अपनी अकल अपनी जगह पर तुम्हारे बुजुर्गों को जो मखलूक हुआ है उसको पेशे नजर रखो, कामयाब रहोगे फिसलोगे नहीं। इस तरह पर सीरत में सड़क को पेश नजर रखना हम सब लोग के लिए जरूरी है। अल्लाह ताला हम सब लोगों को अपने बुजुर्गों की सीरत के इल्म हासिल करने की तौफीक दे, और वह अमल की तौफीक दे। उनकी कैसे तवाज़ो थी भाई, हदीस कुरान में तो तवाज़ो का जिक्र आ गया, लेकिन ये नहीं आया कि कौन किससे तवाज़ो किसने किया है। हजर माँ काफी प्राप्त आ गए किसी का ए मोदी साहब ए मोदी साहब चले गए आगे बढ़ के कहा कि हजरत हम बार बार आपको कह रहे हैं मोदी साहब मोदी साहब आप देखिए मुकासर नहीं होते, कहा अजी तुम तो मोदी साहब को बुला रहे थे, मैं समझे नहीं कि मैं मोदी साहब कोई चतुर इस्लाम नहीं कर रहा है कोई अपने को मिटाए हुए लिए कर रहा है, अपने को आदमी नहीं समझते थे, जिसकी मालूम ही नहीं तवाज़ो की थी तवक्कुल की थी। हजरत मौलाना अहमद साहब को लेकर के मोहम्मद काशी साहब जा रहे थे मुरादाबाद में, गए रास्ते से हुआ कई देखा जो वाले को भेज दिया जाने कहा ये हक करता है आमदनी का,
अपने लड़के को लेंगे वापस। कहा कि ये लोग जब नहीं दे पाते किसी को तो उनके लड़के को दे देते हैं कि इनके रहने की वजह से इसी का दरवाजा खुलेगा सर, इसको बंद कर देंगे। इल्म ऐसा, तवाजु ऐसी, अकराज ऐसी। हमारे हजरत फरमाते थे, हमने उसे खुद कहा बहुत, इस तरीके के लिए दो चीजों की जरूरत है, तवक्कुल और तवाजु। तवक्कुल से अल्लाह से ताल्लुक दुरुस्त होगा और तवाजु से मखलूक से ताल्लुक दुरुस्त होगा। तवक्कुल और तवाजु इस तरीके की जान है, तवक्कुल और तवाजु, अपने को झुकाना और तमा को छोड़ना। फरमाते हैं यहां तक अली रज़ियल्लाहु अन्हु कह रहे हो जाऊं मस्जिद बसरा के तस्वीर ले गए, बसरा के जाऊं मस्जिद, देखा कुर्सी लगाए हुए बहुत से गुलमा बयान कर रहे हैं, वाज कर रहे हैं। हजरत अली फरमाते हैं वो किसने इजाजत दिया वाज की, मान मालूम है कि इसमें भी इजाजत की जरूरत पड़ती है। शाखा में लिखा है कि वाज के लिए भी जरूरत है इजाजत। हजरत अली का तुम लोगों को किसने इजाजत दिया है वाज की, कुर्सी में बैठे वाज कर रहे हो। सबसे पहले उसमें हजरत अली ने हसन बसरी की, हजरत अली बड़ा आओ यहाँ जो शहीद उत्ता है, हम लोग शहीद उत्ता हसन बसरी है बोला आओ किसके इजाजत से बात कर रहे हो। अब कुछ यही कहा है कहा मैं तुम्हारा इम्तिहान लूंगा, तुम्होंने दिया कहा लीजिए बात, हसन बसरी ने भी कहा लीजिए बात, पूछिए जो कुछ पूछ रहा हूँ। हजरत अली ने कहा हर कहा इस दुनिया में सबसे बेहतर चीज क्या है इस तरीक में, बेहतर चीज क्या है, कोई जवाब दिया उन्होंने, वरा वरा सबसे बेहतर चीज है पाशाही। समझे हुए तरीक को तब तो कहा सबसे बेहतर चीज क्या है वरा, और वरा माने बहुत से लोग वरा माने पाशाही, मार की चीज ले रहे हैं पाशाही, ये सबसे बेहतर चीज है। और सबसे बुरी चीज क्या है कहा समा, फौर जवाब दिया, सवाल भी देखिए और जवाब भी देखिए। सबसे उमदा चीज क्या है वरा, और सबसे बदतर चीज क्या है समा, कहा पास क्या हुआ समा। मालूम हुआ कि इल्म होना चाहिए, इल्म शरीयत, इल्म दीन, इल्म सलफ, देश में नजर रखो कभी गुमराह नहीं होंगे। अपनी तरफ से कुछ करोगे गुमराही आएगी। सड़क के नमूने में देखो कि क्या सड़क ने कहा, सड़क के मसाल में भी यही है, देखो मुतकदमी ने क्या कहा है, जल्दी से उसे भी रुकना पैदा करो। इस तरह पर दोस्तों वरा तमा सबसे बुरी चीज है और वरा सबसे उत्तर चीज है। चलिए इस तरह पर इन चीजों को भी सीखने की जरूरत है, वरा की जरूरत है, तमाम को छोड़ना, वरों को इंतजार करना बहुत बड़ी चीज है। तो हमारे बुजुर्गों ने इन चीजों को सीखा था, मैंने तवक्कुल पर कहा कि मैंने खुद कहा हर वक्त कोई उनकी एक बात कहती थी माँ शाह रसूल अल्लाह की, क्या भाई पता से कहो वो क्या समझे कि नहीं शरीफ को। अब क्या मैंने क्या कहूँ कि शरीफ की बुनियाद दो चीजों पर है, तवक्कुल और तवाज़ुन। तवक्कुल इख्तियार करोगे अल्लाह से ताल्लुक दुरुस्त होगा, तवाज़ुन इख्तियार करोगे तो मखलूक से ताल्लुक दुरुस्त होगा। इन्हीं दोनों ताल्लुकों की तस्वीर यही तस्वूफ है, यही शुरू का तस्वूफ वल अक़लान मुत्तफ़क़ा फ़सला है। अब तस्वूफ वल अक़लान अख़लाक नहीं है, तस्वूफ नहीं है। इस अलावा अख़लाक की बड़ी अहमियत है, अल्लाह ताला हम सब लोगों को, खुद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तौर पर आ गया सोएल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल अफर माली फिर जन्नत, हुजूर से सवाल किया कि सबसे ज्यादा वो कौन सी चीज है जिसके वजह से लोग जन्नत में जाए। सोएल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल अफर माली फिर जन्नत, हुजूर ने फरमाया फौरन तक्व अल्लाह व हुस्न खुल्क। अल्लाह में कई फरमाते हैं कि तक्व अल्लाह से हुकूक अल्लाह अदा होंगे,
और उसमें खुद से हुकू के बाद अदा हो गए और यही दोनों बुनियाद जन्नत में जाते थे। जिन समझता हजूर सवाल की सुनिए जवाब फौरन जवाब दिया मायन से को आनी रहा इन महिला पानी आवाज जवाब आ गई सोचे किताब तब देखे जब नहीं सोए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन अस्र माई खुली जन्नत फकार तकवल्लाह बंदू अल्लाह अल्लाह कहा इब्ने कयीम जिबन कयीम ने कहा कि तकवल्लाह से अल्लाह के हुकूक अदा होंगे और उसे खुल भी चलेंगे क्या है मखलूक है। एक हदीस है इत्तकिल्लाह तो माफूल था वह अज के जरिए हंसना कम हुआ वह खालिक नाज बेखुल बिन हसन इत्तकिल्लाह अल्लाह से इत्तकिल्लाह हर जो माफूल था वह अज के जरिए हंसना बचाने के लिए क्या है अगर कोई गुनाह हो जाए फौर तौबा करो और तीसरी चीज क्या है इत्तकिल्लाह तो माफूल था वह अज के जरिए हंसना कम हो वह खालिक नाज बेखुल बिन हसन आगे की दोनों तकवा से हुकूकुल्लाह अदा होंगे और हुसन फुल से मखलूक है इन्हीं दोनों के हुकूक जो अदा करता है वह सारे होता है और सारी जन्नत में जाए दोनों को हुकूकुल्लाह से भी अदा करो और हुसन फुल को भी अपने हाथों से न जाएंगे अल्लाह ताला हम सब लोगों को तरीफ को समझने की तौफीक दे तरीफ कोई विश्वास नहीं थोड़ा सी तवज्जो करने के हम लोग अल्लाह हमको भी दे तवज्जो और अल्लाह को इतना मिलता है सुना दो वह अज में इसलिए तरह हंसना तम हुआ वह खाले बिल्ला के फूकिन हसन अल्लाह के साथ हो जाए वह अज उसने खुल के हल ले गए तकवा से अल्लाह के हुकूक होता और उसने खुद से मखलूक से दोनों हुकूक के रियाज जरूरी है अल्लाह के हुकूक के रियाज और की अदायगी है उसकी तरफ من أثر الطيبة وعمل سنته وعمل ناجا يكون دخل الجنة من أثر الطيبة وعمل سنته وابن الناس اور اپنے مہلکات سے لوگوں کو بچایا جنت میں جائے گا مل کتنی چیزیں ہیں جنت میں جنت کے دخول کے اسباب ہیں ان کے ذرائع ہیں اللہ ہم سب کو توفیق دے بہت بڑی بات ہے بڑا عظیم پورے شرح اثر کرے گی तरीक पोशीदा नहीं है अल्लाह पोशीदा ना कहेगा तरीक को कुरान भेजता है तरीक को समझाने के लिए एक तरह से मुझे पूरा कुरान तरीक है और वही मकफिरा का बिल्कुल लाइए है सिर्फ अमल की जरूरत है अल्लाह हम सब लोगों को समझ ले हम सब लोगों को समझ ले ताकि तरीक हमारे लिए वादे हो और आगे का जितना मजमून होगा वही उसे आग जाए इस बिना पर अल्लाह ताला से दुआ भी करना चाहिए कि अल्लाह ताला ने जो उसूल बतलाए हैं जो तालीमात दी हैं जो हिदायत दी है उनको हम पेश नजर रखने के जो तरीक आसान है मुश्किल है लेकिन आगे शेख पीने का इरादा तो करें आप इस्लाह के इरादा तो करें अल्लाह की तरफ से बदल आएगी आसानी है बहरहाल अल्लाह ताला फरमाते हैं वसा अपने बंदों को नसीहत फरमा रहे हैं बल्कि अपनी तरफ बुला रहे हैं मफरत की तरफ बुला रहे क्या मुझे अल्लाह की तरफ बुला रहे हैं सारे रू मेरा मफरत की मेरे रब को अपने रब की मफरत है दौड़ ये असर गुस्सा है कि मफरत का असर है ये मफरत का अल्लाह ने पूरा पूरा असर ही दिया है मफरत का ईश्वर के इतबार से आए भी मफरत का निकल गया और साथ रहू जल दौड़ो अल्लाह की मफरत आम है हर भी मुस्तकबिल या फिर हर कोई मफरत करने वाला है हर रोज जिसमें सबके पास अल्लाह ताला मुनादी फरमाते हैं उसमें यही है पहले हर मुस्तकबिल या अफर भी या कोई मुस्तकबिल है मफरत करने वाला जिसकी मैं मफरत करूँ कहते हैं लोग सारी फरमाते हैं ऐसे ही है जैसे छत पर कोई हो और वो बार बार कहे हम सो रहे हैं इसी तरीके से तहजूद के वक्त में फरमाया हमें ठंडी नहीं मिलती है कि अल्लाह समाज दुनिया पर नुज़ूल फरमाता है रोजाना फिर शब रात में शब कदर में रोजाने की बात अल्लाह ताला नुज़ूल फरमाते हैं समाज दुनिया पर और नदा फरमाता है अल्लाह हम सबको तौफीक दे।
रात के पिछले हिस्से में मैं कभी भी सुना देता हूँ क्योंकि बचपन से भी याद है, हमारे वालिदा बहुत पढ़ते थे, रात के पिछले हिस्से में कोई दौलत छुट्टी होती है, जो सोता है वो खोता है, जो जगता है वो पाता है। हजरत वाजिब तहजीद गुजार से वाली अल्लाह ताला सब लोगों को उस वक्त की कदर की तौफीक दे, उस वक्त की कदर होनी चाहिए। अल्लाह जाग रहा है, बंदा सो रहा है। बात औरतें थी जाहिद है आबिद है औरतें शोहर में जाती थी बन ठन के जाती थी, तुमको मेरी हाजत है क्या? नहीं पौधों को उतारती बैठे दिखने लग जाते थे। जब अखीर वक्त होता था तो अपनी शोहर के पास जाती थी, उठो उठो काफिला बहुत आगे बढ़ चुका है, कब तक सोते रहोगे? औरत उनकी मुअल्लिमा शेख थी, है बहुत सी औरतें जो है वो बैठ भी करती साबित इसमत थी, बराबर भी देती बहुत सी औरतें साबित इसमत थी। निस्ताउल औलिया अल्लामा जानी ने किताब दिया है नफातुल उंस, उसमें बेजाले औलिया के नाम जैसे लिखा है, यह निसाल औलिया के असार भी लिखे हैं, निसाए औलिया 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 निशा भी हुई और कम नहीं हुई है। लिखा अल्लामा शायरानी ने कि इनके अंदर भी खासियत है, लेकिन थोड़ी चीज में थोड़ी सी जो हंसी मजाक की बात है इस जना पर थोड़ा रुकती है, अगर वो छोड़ती है तो मर्दों से आगे बढ़ जाती है। उनके अंदर एक खास अंदाज, उसको जहां छोड़ा आगे बढ़ती है। अल्लाह ताला हम सभी लोगों को इस से मोहब्बत लाया बढ़ाए, ऐसी नहीं है कि न मिले, सबको मिले। अल्लाह ने पैदा किया सबको खराब सारे ऊँ हैं, लेकिन आप नहीं हैं, आप नहीं सब आने सब आए, सारी में पाए दुनिया के लोग हैं जी नहीं सब बात है इसके अंदर, वो सारे ऊँ अपने रब की तरफ से जो मफरत मिले दो तुम्हारे रब की तरफ से, तुम्हारे रब है किबर न करो, तकल्लुफ न करो, तकब्बुर न करो, तुम्हारा रब है, माप से भी मांगे जैसा बाप अगर कोई चीज ले आए तो मांगते नहीं, तकल्लुफ मांगता है मेरा बाप मैंने ले लिया है, रब तुम्हारा कर रहा है जो हजारों लाखों पाप से बचे हैं सारे माफ कर दोनों अपने रब रब अपने रब रब का नाम ना लिया है, ताकि ऐलान ही कहा है मगर रब का है कि रब की तरफ मुनासबत आदमी आदमी बढ़ता है, हमारा ही मुरब्बी है रब्बुल आलमीन है। रब जो है सिर्फ खाने पीने का नहीं, तालीम में तबियत का भी वो रब परवरिश करने वाला है। मुजद्दी साहब के कल इंतकाल हुआ है तो ख्वाजा मोहम्मद मासूम जो उनके साहबजादे थे और सही मायने साहबजादे हैं, उनकी नस्बत को हासिल किया था 7,000 खलीफा, 5,000 9,00,000 मुरीद किसी हिंदुस्तान में, ये खाना हम आफ्ताब है, ये घर सब के सब आफ्ताब ही था। हजर शाहबुल्ला साहब का घराना हजर मुजद्दी खाना हम आफ्ताब है। जब मुजद्दी साहब का इंतकाल हुआ तो उनकी एक मुरीद है ख्वाजा मोहम्मद मासूम से कहा कि हजरत वाली साहब इंतकाल गया हमारे मुरब्बी से, अब क्या होगा? कितना ऊंचा तौहीद का जवाब, कहा अगर मेरा बाप मर गया कोई बात नहीं, रब्बुल आलमीन तो मौजूद है, मुरब्बी आलमीन की वो है, ये तौहीद है। मुरब्बी आलमीन शेख भी जो कुछ करता है उन्हीं के इशारे करता है, माँ और तुम्हारा बहाना चाहता है, हमको तुमको बहाना किया तुमसे कोई इतना असर नहीं होती, असर कर खुदा है उस वक्त भी अल्लाह ही तरफ से सब माँ और तुम्हारा भारत है, हमको तुमको बहाना बनाया है, वरना तरह की कर मोती है हड्डी की अल्लाह है और मुरब्बी हड्डी की अल्लाह है, इस तरह पर अल्लाह की तरफ रुजू होना है। हम जरूरी है कोई रहे न रहे वो तो एक इस्तेदात मुयस्सरा है, दो चीजें एक एक इस्तेदात मुमकना है, एक इस्तेदात मुयस्सरा है, दो इस्तेदात है,
ممکن ہے سبکو سب کے اندر یہ قوت ہے جو اللہ کے لیے جو راضی گئے اس کے تحت موسرا مشاہد کی صحبت میں رکھا ہے جس سے آسانی پیدا ہو جاتی ہے آسانی کے لیے اثر کو مکنا ہر آدمی کے اندر صلاحیت ہے جو اللہ کے لیے راضی گئے. حضرت ماں محمد عمر شاہ جہاں کے کہیں بیٹھے ہوئے تھے, سردی تھی, کوئلہ لایا گیا اور اس نے کرداری لگا دی. پہلے کوئلہ تھا, کوئلہ لے کر سب جانتے ہیں کہیں گورا نہیں ہو سکتا ہے, کوئلہ کالا ہوتا ہے, اگر کوئلہ ہی سے ہوگا جون پور کی بات ہے. آگ لگائے گیا, آگ لگا دیا, دھاکنے لگا, کہاں کالا کہاں سنہرا ہو گئے نہیں, کہاں ٹھنڈا کہاں گرم ہو گئی نہیں, ایک چنگاری میں آگ لگی, کیفیت بدل گئی, روشنی بھی اس کے اندر آ گئی اور گرمی بھی آ گئی. روشنی بھی ہمارے مشائخ جو ہر چیز کی عبرت حاصل کرتے ہیں, انہوں نے کہا دیکھیے یہ کوئلہ تھا باہر بھیگا پاس آتا ہے, آپ لے آئے لال لگا دیا ہے. کہا جب کوئلے میں اتنی صلاحیت ہے جس سے گرمی پیدا ہوتی ہے تو اللہ رب العزت نے جو ہم کو قلب دیا ہے کہ اس کے اندر روشنی نہیں ہے, صرف رگڑ کی ضرورت ہے, توجہ کی ضرورت ہے. خود اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا سورہ یاسین میں کہ اللہ وہ ذات ہے جو ہر چیزوں میں آگ لگا دیتا ہے, ہری سورہ یاسین میں اللہ کی وہ ذات ہے جو ہر چیزوں میں آگ لگا دیتا ہے. امریکہ میں کسی باغ میں آگ لگتی کہ نہیں, جل جاتا ہے. جب ہری چیزوں میں آگ لگتا ہے, اے اللہ اگر ہمارا دل کچھ ہرے سے کمی ہے, اے آپ اس کے لیے بھی آتش محبت روپ سے کر سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ قدرت ہے سب کچھ, توجہ کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ صلاحیت بھی پیدا کرتا ہے تو سارے لوگ میرا مغفرت میرے بندے کو جلدی کرو, اپنے رب کی مغفرت کرو. تمہارا رب ہے, صرف فرشتوں کا رب نہیں ہے, صرف دوسرے ملکوں نہیں, انبیاء کا رب نہیں ہے, ہر عالمی کا رب وہی ہے, رب العالمین ہے. وہ سارے وہ میرا مغفرت میرے رب کو اپنے رب کی طرف مغفر نام ہے, میرے رب کم ہے, یہ کسی بادشاہ کسی وزیر کی طرف سے نہیں ہے, میری طرف سے مغفرت ہے. اب میں اس میں کوئی تعصب نہیں برتوں گا. جیسے یہاں شکتی میں تعصبات ہوتے ہیں جگہ, وہ تعصب جو طرف لے کے آئیں گے ہم اس کو دیں گے. طرف شرط ہے میرے رب کی طرف سے, اور کسی طرف جنت ہے, جنت کی طرف مغفرت ہوگی جنت جاؤ گے. پہلے مغفرت کو مانا, اس کے بعد جنت کو اللہ تعالیٰ فرمایا, کیونکہ مغفرت ہی کی وجہ سے جنت نہ مل جائے گا. اور بولے مغفرت اس کے بعد جنت, مغفرت میرے رب ہے, تمہارے رب کی طرف سے مغفرت ہے. تمہارا رب ہے دوسروں میں نہیں, جب تمہارا رب ہے تمہارا والد ہے, والد سے بڑھ گئے تو تمہارے دل کو دینے میں بھوک رہنے چاہے گا. اس میں اشارہ یہ ہے وہ جنت ہے اور جنت کے رب ارض و السماوات والا, وہ تنگی بھی نہیں, زمین و آسمان تمہاری وجہ سے کوئی تنگی نہیں ہو جائے گی کہ 10-20 روپئے کو ولی بنا دیا تب کر کہاں ہے. سماوات ارض و اس کی کشادی کیا ہے, سماوات اور ارض جنت میں کشادی کشادی, جہنم میں کشادی بھی ہے. یہ ہمارا پورے جہنم حلیم چلا دے بس پورے حلیم جی جو لگ لے تھے جنت یہی کہیں گے تو خالی رہ گئے. آپ نے بھرنے کے لیے کہا تھا ایک مخلوق بنایا گیا جاتا ہے اور وہ جنت میں داخل کر دے گا, وہاں دیکھیے پتھر جہنم میں ڈالے گا, ہم مخلوق بنائے گا دونوں میں فرق ہوگی, وہاں مخلوق بنا کے نہیں جھکے گا اور یہاں مخلوق بنائے گا. حضرت والے ابو صاحب سے نے غالب خانی نے کہا یہ کسی نے کہ حضرت یہی تو بڑے مزے میں رہیں گے کہ کچھ کیا میں ذرا جنت میں چلے گئے, تو کہا خاص ان کو مزہ آئے گا, مزہ تو ہم کو آئے گا, ہمیں پریشانیاں جھیلی ہیں, کچھ پتے جھیلی ہیں, تب وہاں کا مزہ ہم کو مزہ آئے گا. اللہ تعالیٰ گئے وہ مغفرت سے مطلب دیں گے, وہ ارض وہ جنت ارض وہ سماوات اور ارض, سماوات اور ارض یہ میں نے آج اسے کر دیا کہ اس میں عمل بھی اور اجر بھی دونوں ہیں. ہم لوگوں نے عمل بھی کیا ہے
तो हमने आए किसी तरह बस सामने आगे समझे कहा अमल भी है और अज भी है, जाकर आगे ले रहा है। हमने जो तवानी पढ़ी है अमल है, इंशाल्लाह अज इसलिए कमाई जाए। समावाद कोई गति मुतकी जो मुतकियों की तैयारी की गई है, तुम्हारे लिए तैयारी की गई है। अब कोई लड़का कोई चीज मांगता है बेटा सब्र करो, वो तो तुम्हारी लिए हम ले आए हैं, रहता नहीं हम तुम्हारी ले आए हैं। अल्लाह ताला अपने बंदों से कहता है कि तुम तकवा इख्तियार कर रहे हो तो किसी और के लिए नहीं जा रहे हैं, तुम्हारे लिए आए हैं। लिखा है ये मिठा किया है जो खाने में है कि जैसे कोई बाप कोई चीज ले आता है तो माँ जो है कहती है लड़कों से कि मांगो और देता नहीं देती, जान दिया उसको मेरा ब्याह ये ऐसा। अब माँ कहती है देखो लाए हैं तुम्हारे लिए, लेकिन जब तुम मांगोगे तभी देंगे। तो कहा शेख की एक मिसाल है कि शेख मुतवजा करता है अल्लाह से इनायत है, अल्लाह से बहुत तुमको नस्बत देगा। माँ जो है वो कहती है कि बेटा वो तुम्हारे लिए है, अपने लिए क्या कहें, तो तुम मांगो चाहते हैं कि जरा उसे लोग पूजो के केला जाए तो वो देंगे तुमको। माँ कहा शेख की मिसाल यही है कि बंदा अगर कफरत बरतता है वही तो अल्लाह ताला उसे मुतवज्जा करता है कि रुझ उन्हीं की तरफ से करो, दुआ करो। जब कोई बात कहता था भाई दुआ करो, हजरत हमारे कहते थे भाई हजरत दुआ करो, यही तो हुई हुई मुझसे दुआ करो, दुआ से तुम्हारा सब तो काम बनेगा। दुआ की राह करो, दुआ का इंतजाम करो, सब अल्लाह देगा, तुम्हारे लिए सब कुछ है, सब नेमतें तुम्हारे लिए हैं। उसकी खुशहाली जमीन और आसमान कितनी है उसका कोई तस्वीर नहीं बहुत ज्यादा है। वो इज्जत मुस्तकी जो मुस्तकियों के लिए तैयार की गई, मुस्तकियों के लिए रोजा किस लिए रखते हैं, रोजा ला तक तक सकून तकवे की तको पकड़े हो रोजा से लिए ताकि तकवा है। मालूम हुआ कि मुस्तकियों की तकवा इसी है तो तकवा है तो तकवा के अल्लाह ताला ने हुजूर भी बदला दिए कि मुस्तकी होंगे तो जन्नत भी मिलेगी, मफर भी मिलेगी, मुतवा तो रोजे से मिलता है तकवा और तकवा से मिलती है वलायत और वलायत से मिलते हैं इनाम। इस तकलीफ है रोजा तकवा, तकवा के बाद आया फिर निष्पर मानना बाराय। अल्लाह ताला हम सब लोगों को जो हमको रोजे की शहादत नसीब फरमाई अल्लाह ताला तकवा भी अता फरमाए और मुत्तकियों के लिए जो कुछ तैयार किया है अल्लाह ताला हमको अपने फल करम से बनाए फरमाए। अल्लाह ताला बहुत यह आखिरी बात थी, मैं बहुत अच्छी विचार करने जाना भी है वसा मेरा मफर के मतलब देखो अल्लाह ताला ने उभारा है अपने बंदों को, हम जाने नहीं हम तो देने के लिए तैयार हैं। तुम्हारी इज्जत मुतकी ये तो मुतकी हुई तैयार तकवा इख्तियार करो, कुछ अल्लाह ताला से डरो, हमारी रियायत करो तो हम तुम्हारी रियायत करें। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाया अल्लाह ताला जो सब चल के आता है अल्लाह के रस्तों के जाता है, जो अल्लाह के तरफ एक बार भी जाता है अल्लाह का एक बार जाता है, जो इतना जाता है अल्लाह ऐसा है क्या हदीस में, तो अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिसाल दे दे करके हमको तरी समझाया है। अब अगर हम ना समझे कि हमारा को जुड़े अल्लाह ने पूरा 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 दीन समझाया नबी को और नबी ने समझाया हमको कैसी कैसी हदीस है मौलाना इतने पूरे दुखाए भरे हुए हैं अली की इलाहों से। यही तो है राजी की जैसे चीजें हैं रास्ते को मकसूब कर दिया, खोल दिया रसूल ने किसी पीर पर किसी शेख पर मुनासिब नहीं है, रसूल ने कुछ खोला है रास्ते को वादे करके तकलीफ दे गए हैं। बरदाता रास्ते हमको दुआ भी करना चाहिए, हम लोग अभी जाना है दुआ करना अल्लाह ताला रास्ते को हमारे लिए खोल दे, रास्ते पर चलना हमारे आसान फरमा दे। जो रास्ता वही है तकवा अल्लाह बहुत अल्लाह का तकवा खौफ डर
اللہ کی رعایت اللہ کا لحاظ جانو بھی تجمہ معلوم نہیں کرتے, تقوی تجمہ معلوم لحاظ کرتے ہیں, اللہ کا لحاظ کرو, اللہ تعالیٰ خود تمہارا لحاظ کرے گا. اور اس کے بعد یہ وہ رویہ اتنے پور اب بتا کھلانے اس قبل کا حجمہ کنت ہے وہ اج گئی سے حضرت کم ہوا وہ خان اتنا سے خود حضرت یہ ضروری کتنی تمہیں بات کرو کہ حج کا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خود کو بیان کیا ہر اس قبل کا حجمہ کنت ہے وہ اج گئی سے حضرت کم ہوا وہ خان اتنا سے خود حضرت من اثر طیبن وہ امیر سنت وہ امیر ناز بلا ہے کوئی دخل کرنا جنہیں حلال کھانا کھایا ہے سنت پر عمل کیا ہے اور لوگوں کو اپنے مہلکات سے بچائے اور جنگل میں جائے گا یہ ضروری ہے جنگل حضرت کے بادل کرتے ہوں تو یہ خیال رکھو کہ اپنے زمان اور ہاتھ محفوظ ہے المسلم من سلمن مسلمون من لسان بنیادی حدیث ہے اسلام کی بنیادی حدیث یہ ہے من اکر طیبا جنہیں کھانا کھایا طیب وہ امن اپنی سنتے وہ امن دوائے کو دخل ملنا اس پر جنت کے اعمال کو پیش نظر رکھنا ہماری جانب ہے, اس میں کمی ہو رہی ہے, اپنی زبان کو بچاؤ گندی باتوں سے, غیبت سے بچاؤ, نمیمہ سے بچاؤ. نمیمہ کیا ہے؟ نقل کلام کا گھر علاوہ یہ لکھا نم میں اپنا مطلب کی نمیمہ کیا کیا مطلب نقلو کلام علاوہ یہ لکھا فساد کے طور پر کوئی بات کسی کو پہنچائیں دونوں میں فساد ہو جائیں یہ نمیمہ ہے. آج یہ عام چیزیں ہو رہی ہیں, کوئی بات ہے ضرور اس کو دوسرے سے کر کے فساد پیدا کیا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کو اختیار کرنے اور متخلق ہونے کہ ہم سب کو توفیق فراہم فرمائے تاکہ دین ہمارا اخلاق پر قائم رہے, ہر شخص مسلمان کو دیکھ کر کے سمجھے کہ اس لیے اس دین پر ہے جن اخلاق کی تعلیم عام ہے بنیادی چیز ہے. اس بنا پر اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے. جو کچھ ہوا میں نے بیان کرتا رہا ہے حاجی بطور خلاصہ کے لیے یعنی آیت آئی تو میں نے خلاصے کو بیان کیا. اللہ تعالیٰ نے ہمارے بیان کو بھی قبول فرمائے, عمل کی بھی توفیق ہو, اور ضمن اللہ تمام مسلمانوں کو اس اخلاقیات کو اختیار کرنے کی توفیق مدد فرمائے جس کی سخت ضرورت ہے. زمانے اللہ آپ سب کو توفیق دے وہاں کو دہانا الحمد للہ رب العالمین. دعا کی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا وحدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات الى النور وجنبنا من الفواحش ما ظهر منها ما بدن وبارك لنا في اسمائنا وابصارنا وقلوبنا وازواجنا وذرياتنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا انك انت العزيز الحكيم. اللهم اعطنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تجعلنا فتنه للذين كفروا واغفر لنا ربنا انك انت العزيز الحكيم. اللہ تعالیٰ ہماری تمام حاجات دین اور دنیوی کو ہمارے لیے اس کا ملنا آسان فرما دے. یا اللہ ہم کو ہر کسی کی عافیت عطا فرما, ہماری حفاظت فرما. یا اللہ ہم دین پر ہم ثابت رہیں. اللہ نے سب کی قلوب بنا لا دین, یا اللہ اپنے دین پر ہمارے قلوب کو ثابت فرما دیجیے. یا اللہ ہر کسی کی عافیت عطا فرمائی. ہمارے بہت سے اخلاق
बीमार हैं आके कहते हैं, बराबर रोते हैं, अल्लाह तमाम हजरात को दाहिनी बीमारियों से भी शफा दे और हम सबको बाकी बीमारियों से भी शफा दे। या अल्लाह हमारे गुनाहों से हमारी हिफाजत फरमा दे और अल्लाह ताला गुनाहों से हमारे दिलों में नफरत पैदा फरमा दे, ताआत की तरफ रहमत पैदा फरमा दे। या अल्लाह हम सबको अल्लाह ताला सबको नमाज से, तिलावत से, जिक्र से खास शरफ पैदा फरमा दे। ये कोई मुश्किल नहीं है, अगर हमारे जवाब भी चाहें कुछ भी कुछ करते रहें इंशाअल्लाह उसके बरकत से उसके फजूल से माला माल फरमाएंगे। इंशाअल्लाह सेहत आपके भी मिलेगी, रोजी में भी बरकत हासिल होगी और अल्लाह ताला की रजा और खुशमिदी भी नसीब होगी। इस तरह पर बुजुर्गों की खास तौर से दुआएं करें और तमाम उम्मत की दुआ करें, बल्कि तमाम लोगों की, तमाम आले आलम के लिए दुआ करें कि अल्लाह सब उस काफियत आफियत अदा फरमाएं, रहमत का अब्र बनकर जहाँ भर में छाइए, आलम ये जन्नत है बनकर बुझाइए। हज़रत मोहम्मद अहमद का बहुत शेर मशहूर है, रहमत का अब्र बनकर जहाँ भर में छाइए, आलम ये जन्नत है बरसकर बुझाइए। अल्लाह ताला हमारे बहुत से भाई परेशानियों में, उन तमाम लोगों की परेशानियाँ दूर फरमा, बहुत से ऐसे लोग हैं जो तजारत के अलवा से बहुत ही ईद आगे मिला रहे हैं, अल्लाह के तजारतों में भी फरोग अता फरमाइए। बहुत से लोग बीमार हैं, अल्लाह बीमारियों से सफाए कामला अता फरमाए, और इसके अलावा बहुत सी परेशानियाँ हैं, अल्लाह उन तमाम परेशानियों से निजात अता फरमाए, बीमारियों से शफा अता फरमाइए। इससे बड़ा मजमा है, कसीर तादाद में लोगों ने अभी कहा है कि फला बीमारी फला बीमारी, अल्लाह उन तमाम बीमारियों से तमाम बीमारों को शफाए के लिए अता फरमाए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप शफात फरमाए, अल्लाह ताला के से दुआ करें, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तुफ़ैल में दुआ करें, इंशाअल्लाह अज़ीम हमारी दुआएं कबूल होंगी। और इसी तरीके से और मसालों से वसीलों से भी दुआ कर सकते हैं, अल्लाह ताला तमाम बुजुर्गों के तुफ़ैल में, अम्बिया के तुफ़ैल में, पुराने पाक और अजीज पाक के तुफ़ैल में, या अल्लाह अपने फ़ज़्ल व करम से हमारी तमाम दुआओं को कबूल फरमाए, हमको आफियत से सारे अता फरमाए, दाहिनी और बाकी तमाम बीमारियों से हमारी हिफाजत फरमाए। या अल्लाह जिन वसालों पर कर अता फरमाए, कारोबार में बहुत ज़्यादा नुकसान आता है, परेशान हैं लोग, अल्लाह अल्लाह कारोबारों में भी बढ़कर अता फरमाए। या अल्लाह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तुफ़ैल में, तमाम सहाबे कराम और इस्लाम के तुफ़ैल में हमारी तमाम दुआओं को कबूल फरमा कर हम सबको शाद शाम फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन, بحرمه سيد النبي الكريم صلى الله تعالى عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنه، بو جامع دعاء ضرور، اللهم آتنا في الدنيا حسنه، ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، برحمتك يا ارحم الراحمين، بحرمه سيد النبي الكريم صلى الله تعالى عليه وسلم.